90 लाख रुपए की विंटेज कार के एक दरवाजे कैसे खुलते हैं? दिखाओ भाई। इसमें एक बटन है जिसको प्रेस करना होता है। ये बहुत ही कंफर्टेबल है। विंटेज कार इसको और अब बोलते हमारे हैं। पास है 1 करोड़ की कार जो कुछ ऐसे ये क्या खुलती रोल्स है। रॉयल? एक रोल्स 1.5 करोड़ वाली अच्छी है। कार। अब ये 2.5 करोड़ की कार। Brilliant। ऑलराइट। वाह, ये कैसे और ये दरवाजे हैं 3.5 करोड़ की कार। वाह, कार देखो 5 कार। करोड़ की कार। पर इसको कैसे खोलते हैं मुझे नहीं पता। ये क्या तरीका है? ओह, ओए, और अब हमारे पास है 10 करोड़ की बेंटले। ओब्वियसली आपको पता ही है इसके दरवाजे कैसे खुलते हैं। 10 करोड़ की